बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। टुडे इज़ द लेक्चर ऑफ कंप्यूटर, लेक्चर 11, फंडामेंटल्स ऑफ कंप्यूटर। इन दिस लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द मेमोरी। व्हाट इज मेमोरी? एक्चुअली इट स्टोर्स द डेटा एंड द प्रोग्राम आर एग्जीक्यूटेड इन द कंप्यूटर एंड आल्सो इट स्टोर द result produced by the ALU mean arithmetic logic unit. It stores the data after the processing, after the program executing. Basically memory stores the data and also the execute the program. Okay, there are three types of memories on the motherboard. One is RAM, other one is ROM, and the third one is cache memory. RAM means random access memory, ROM means read only memory, and third one is a cache memory. These memories are known as the main memory or the primary memory of the computer. Okay, you must be clear that the memory is that which stores the data and the program are executed on the computer. Okay, and one thing must be kept in mind that it stores the result which are produced by the ALU. As in previous lecture we discussed about the ALU. What is ALU? ALU is the arithmetic logic unit. There are three types of memory which are on the motherboard: ROM, RAM, and the cache memory. ROM stand for read only memory, RAM stand for random access memory, and the third one is the cache memory. Okay, now we will discuss about the ROM. What is ROM? Read only memory. It is a single IC chip. IC mean integrated circuit. This is a chip which is installed on the computer and it stores the data in the form of BIOS. BIOS means basic input output system of the computer that control the input output devices and the start up or boot the process. Fundamentals of computer. 27 program test the computer component. When it is turned on, then load to the operating into the RAM to make the means ke jab bhi operating system on hota hai us pe load on hota hai ye kya karta hai computer ko ready karta hai ki aap operation ke liye start ho jaye. BIOS jo program hote hain that are permanently stored in the RAM jab ye manufacture hoti hai. Basically jab ROM banti hai, ROM जब मैन्युफैक्चर होती है तो जो बेसिक बायोस का प्रोग्राम है वो ऑलरेडी जो है वो परमानेंटली स्टोर होती है. ओके, वन थिंग मस्ट बी केप्ट इन माइंड, दिस इज अ नॉन वोलेटाइल मेमोरी एंड प्रोग्राम स्टोर्ड इन इट आर नॉट लॉस्ट. मींस कि दिस इज अ नॉन वोलेटाइल मेमोरी है कि जब भी कंप्यूटर ऑफ होता है, ओके, जब भी कंप्यूटर ऑफ होता है तो इसमें जो डाटा है, जो प्रोग्राम है वो या डाटा है वो लॉस नहीं होता है. ओके जी, थ्री टाइप्स ऑफ कॉमन रोम होती हैं. वन इज अ प्रोम, वन इज ई प्रोम, वन इज डब्ल्यू प्रोम. रोम में तीन किस्म की मेमोरीज होती हैं, तीन किस्म के टाइप होते हैं. वन इज प्रोम, वन इज ई प्रोम, एंड द थर्ड वन इज अ डब्ल्यू प्रोम. प्रोम प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी. ओके, ईप्रोम इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम रीड ओनली मेमोरी. ओके, थर्ड वन इज अ डबल ईप्रोम इलेक्ट्रिकली इरेजेबल प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी. ओके, इसे नॉन वोलेटाइल मेमोरी क्यों कहते हैं?
That's why we called it non-volatile memory, because इसमें programs जब when we turn off the computer, program is stored in it. It is not lost by the computer. That's why we called it the non-volatile memory. Okay जी, three common types of ROM. One is a PROM, programmable read-only memory. Next one is a EEPROM, electrically erasable programmable read-only memory. Third one is a double EEPROM, electrically erasable programmable read-only memory. This is basically we discuss about the ROM. Next is the RAM. What is RAM? There are three types of memory. One is a ROM, second one is a RAM, and the third one is a cache memory. What is RAM? RAM means random access memory. It is also installed on the motherboard. It is a high speed memory and it is a read write memory. Information can be read from or written into it. Means is RAM mein kya hota hai ki information read bhi ho sakti hai, write bhi ho sakti hai. ओके, प्रोग्राम इसमें लोड होते हैं इनटू रैम एंड स्टोरेज डिवाइसेस जैसे कि हार्ड डिस्क. जब ये क्या होते हैं, एग्जीक्यूशन होते हैं माइक्रो प्रोसेस. ये वोलेटाइल मेमोरी है. मींस इसमें क्या, नॉन वोलेटाइल का क्या मतलब होता है, जो कि रोम है, कि जब कंप्यूटर ऑफ होता है तो क्या होता है कि उसमें डाटा लॉस नहीं होता है. वोलेटाइल मेमोरी उसको कहते हैं कि जब कंप्यूटर ऑफ होता है, मीन्स जो इंफॉर्मेशन होती है वो लॉस हो जाती है. ओके, रैम मॉड्यूल्स जो हैं इंस्टॉल्ड होते हैं मेमोरी में, किधर होते हैं, मदरबोर्ड के ऊपर होते हैं. ओके जी, थर्ड इंपॉर्टेंट मेमोरी इज द कैश मेमोरी. इट इज आल्सो इंस्टॉल्ड ऑन माइक्रो प्रोसेसर या मदरबोर्ड. ओके, इसकी जो एग्जीक्यूशन होती है फास्टर और मोर एक्सपेंसिव होती है देन रैम और रोम. ये क्या करती है, ये इंफॉर्मेशन को स्टोर करती है. बेसिकली कैश मेमोरी का पर्पस क्या है, द पर्पस इज द प्रोसेसिंग स्पीड जो होती है कंप्यूटर की वो हाई करना. ओके, देर आर थ्री लेवल्स ऑफ द कैश मेमोरी. लेवल वन L1 इज द डोनेशन, लेवल टू L2 इज द डोनेशन, एंड लेवल थ्री L3 इज द डोनेशन. L1 कैशे इज बिल्ट इनसाइड द माइक्रो प्रोसेसर. L1 कैशे जो है वो माइक्रो प्रोसेसर में इनसाइड होता है, वेयर एज L2 एंड L3 आर ऑन द मदरबोर्ड. L2 और L3 किधर होते हैं जी, मदरबोर्ड पे होते हैं. जो L1 कैशे है वो फास्टर होता है L2 से, और सिमिलरली L2 कैशे इज फास्टर देन द L3 कैशे. ओके, अगेन आई विल रिपीट व्हाट इज कैशे मेमोरी. Cache memory is a small amount of extremely fast memory which is inside the computer or on the motherboard. It is faster and more expensive than RAM. It stores the information that is most frequently used by the computer. Okay, the purpose of using cache memory kya hota hai, purpose ki iski speed kya ho, improve ho jaye. Three types of cache memory hai. लेवल है, लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री. L1 जो कैशे है वो बिल्ट होता है इनसाइड द माइक्रो प्रोसेसर, वेयर एज L2 एंड L3 ऑन द मदरबोर्ड. ओके, L1 कैशे जो है वो फास्टर होता है देन L2 एंड L3. नो पोर्ट्स. पोर्ट्स क्या होते हैं? पोर्ट्स वो चीज़ें होती हैं जो दो चीज़ों को कनेक्ट कर रहे होते हैं. जिधर मतलब हम कोई भी वायर लगाते हैं कंप्यूटर के अंदर, पोर्ट. Port is an interface for connecting various devices to the system unit. Ports क्या हैं basically? ये क्या होती हैं कि let's suppose हमने एक keyboard है, उसको हमने connect करना है जी computer laptop के साथ. तो हम क्या करेंगे, by using the port हम क्या कर देंगे, उसको connect कर देंगे. Okay जी. There are various types of ports, जैसे कि कीबोर्ड या माउस को हमने कनेक्ट करना है, तो वो जो वायर होगी कीबोर्ड या माउस की, वो क्या करेंगे, विद हेल्प ऑफ दैट वायर और दैट मोनिटर या माइक्रोफोन, या हमने उसको कनेक्ट करना विद हेल्प ऑफ, हम उस वायर के जरिए क्या करेंगे, पीसी के साथ उसको क्या कर देंगे, कनेक्ट
कर देंगे। ओके, अभी मुख्तलिफ किस्म के USB होती हैं, यूनिवर्सल सीरियल बस होती है, HDMI केबल होती है जिसे हम कहते हैं हाई डेफिनेशन मल्टी मीडिया इंटरफेस, DVI डिजिटल विजुअल इंटरफेस, एंड ऑडियो एंड लैन मीन लोकल एरिया नेटवर्क, वैन होती है वाइड एरिया नेटवर्क। ये क्या होते हैं, ये डिफरेंट किस्म की पोर्ट्स होती हैं दैट आर कनेक्टेड विद द कंप्यूटर। ओके जी, इन डिवाइसेस में आल्सो क्या होता है, कैमरा जैसे होता है या स्कैनर या प्रिंटर या हार्ड डिस्क या DVD, ये क्या होते हैं, ये हम कनेक्ट कर देते हैं विद द हेल्प ऑफ पोर्ट्स। पोर्ट्स के हेल्प से हम ये क्या कर देते हैं कंप्यूटर के साथ, हम क्या कर देते हैं उसे जोड़ देते हैं। ओके जी, यहाँ ड्रैग कर देते हैं। सो एक्सपेंशन स्लॉट्स और एक्सपेंशन कार्ड क्या है जी? ओके, आउट ऑफ एक्सपेंशन स्लॉट या एक्सपेंशन कार्ड क्या है? एक्सपेंशन स्लॉट बेसिकली क्या है, ये एक नैरो सॉकेट होती है जो कि मदरबोर्ड पे होती है। ये किस लिए यूज होती है, ताकि ये एक्सपेंशन कार्ड को इंस्टॉल कर सके। ओके, एक्सपेंशन स्लॉट क्या होती है, बेसिकली इट इज अ नैरो सॉकेट ऑन द मदरबोर्ड, नैरो सॉकेट होती है मदरबोर्ड के ऊपर ताकि एक्सपेंशन कार्ड को ये इंस्टॉल कर सके। एक्सपेंशन कार्ड जो होते हैं ये स्मॉल सर्किट बोर्ड होते हैं। ओके जी, अभी ये फर्क आपने समझे, एक्सपेंशन स्लॉट और एक्सपेंशन कार्ड में आपने फर्क समझने। बेसिकली एक्सपेंशन स्लॉट्स क्या होते हैं, लॉन्ग नैरो सॉकेट्स होती हैं जो कि मदरबोर्ड पे होती हैं, और एक्सपेंशन कार्ड क्या होते हैं, जो स्मॉल सर्किट बोर्ड होते हैं। ये कार्ड जो होते हैं इनमें क्या होती है, कैपेबिलिटी होती है कि दिस कार्ड एड न्यू कैपेबिलिटी, ये कंप्यूटर में नई कैपेबिलिटी को ऐड कर देते हैं, जैसे कि साउंड कार्ड, ग्राफिक कार्ड, दीज आर द एक्सपेंशन कार्ड, मॉडर्न कार्ड। ओके, अभी आपको पता होना चाहिए एक्सपेंशन स्लॉट क्या है, दिस इज अ लॉन्ग नैरो सॉकेट ऑन द मदरबोर्ड। ओके जी, सिमिलरली एक्सपेंशन कार्ड क्या है, स्मॉल सर्किट बोर्ड होते हैं, मींस ये जैसे कि साउंड कार्ड, ग्राफिक कार्ड, मॉडर्न कार्ड, नेटवर्क कार्ड, दीज आर द एक्सपेंशन कार्ड। मॉडर्न कंप्यूटर में दीज कार्ड जो होते हैं ये बिल्ट इन होते हैं मदरबोर्ड। ओके, नाउ बेसिक ऑपरेशन ऑफ कंप्यूटर, चार बेसिक ऑपरेशन है कंप्यूटर के। एक है जी इनपुट ऑपरेशन, सेकंड है प्रोसेसिंग ऑपरेशन, थर्ड है स्टोरेज ऑपरेशन, एंड द फोर्थ वन इज अ आउटपुट ऑपरेशन। ओके, चार किस्म के ऑपरेशन है जी, इनपुट ऑपरेशन, प्रोसेसिंग ऑपरेशन, स्टोरेज ऑपरेशन, एंड द आउटपुट ऑपरेशन। नाउ व्हाट इज द इनपुट ऑपरेशन, बेसिकली इनपुट ऑपरेशन क्या है, कि जब कंप्यूटर क्या होता है जी, एक डाटा को प्रोसेस करता है मशीन में, हम जो डाटा एंटर करते हैं ठीक है थ्रू कीबोर्ड या माउस को। ओके, इट कैन आल्सो प्रोवाइडेड बाय द कंप्यूटर फ्रॉम स्टोरेज, ये हम हार्ड डिस्क, CD या USB से प्रोवाइड कर सकते हैं ठीक है। इनपुट डाटा क्या होता है, ये जो ये स्टोर हो जाता है मेमोरी में फॉर द फर्दर प्रोसेसिंग, मीन्स ये जो हम डाटा एंटर करते हैं ये स्टोर हो जाता है फॉर द फर्दर प्रोसेसिंग, दिस इज नोन एज अ इनपुट ऑपरेशन। ओके जी, कि हम जो भी डाटा एंटर करते हैं ये फर्दर प्रोसेसिंग के लिए स्टोर हो जाता है मेमोरी में, दिस इज नोन एज अ इनपुट ऑपरेशन। और ये हम इनपुट किसके थ्रू करते हैं, दिस इज फ्रॉम द कीबोर्ड और द माउस। ओके जी, प्रोसेसिंग ऑपरेशन, कि वो जो हमने डाटा एंटर किया हुआ वो क्या कहते हैं, माइक्रो प्रोसेसर उस डाटा को अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन जो हमने हम उसे इंस्ट्रक्शन देते हैं वो क्या करते हैं, उसे प्रोसेस करता है। ओके, माइक्रो प्रोसेसर क्या करता है कि उस डाटा को फेच करता है मेमोरी में और स्टोर करता है उसे रजिस्टर, मींस कि माइक्रो प्रोसेसर उस डाटा को मेमोरी से लेता है और उसे वो जो रजिस्टर हमने उस दिन पढ़े थे जैसे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, AI रजिस्टर, RI ठीक है, उसमें क्या कर देता है, ये स्टोर कर देता है। फिर जो कंट्रोल यूनिट होते हैं वो जो उस रजिस्टर में डाटा स्टोर हुआ वो क्या करते हैं, उस इंस्ट्रक्शन को डिकोड करते हैं ठीक है जी, फिर वो क्या करते हैं उस पर ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, मीन जितना भी प्रोसेसिंग वाला काम है, जितना भी प्रोसेसिंग वाला काम है वो सारा किधर हो रहा होता है जी,
प्रोसेसिंग ऑपरेशन में। जब आफ्टर हम डिकोड कर लेते हैं उस इंस्ट्रक्शन को, ये सेंड सिग्नल कर देता है दूसरे पार्ट ऑफ कंप्यूटर को ताकि वो उसे एग्जीक्यूट करे। ओके जी, प्रोसेसिंग ऑपरेशन में क्या होता है कि जितनी भी प्रोसेसिंग, ऑल द प्रोसेसिंग दैट आर इन द कंप्यूटर, वो किधर हो रही होती है जी? प्रोसेसिंग ऑपरेशन में हो रही होती है। ओके, माइक्रो प्रोसेसर डेटा को फैच करता है जो उस मेमोरी में स्टोर हो पड़ा होता है, और आफ्टर द स्टोरेज वो उसे क्या कर देता है, इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में भेज देता है। फिर कंट्रोल यूनिट उसे डिकोड करता है ताकि ऑपरेशन परफॉर्म। आउटर डिकोडिंग वो सिग्नल को ट्रांसफर कर देता है मुख्तलिफ पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर में ताकि वो उसे एग्जीक्यूट करें। ओके, स्टोरेज, स्टोरेज क्या होता है कि जो प्रोसेसिंग के बाद जो रिजल्ट आता है वो क्या कहते हैं कि वो जो डाटा स्टोर हो जाता है मेमोरी में उसे स्टोरेज कहते हैं। वो फिर आउटपुट डिवाइस में आ जाते, भेज देते हैं ताकि वो परमानेंटली स्टोर हो। आउटपुट ऑपरेशन क्या होता है कि वो जो डाटा प्रोसेस होकर स्टोर होकर मेमोरी में पड़े ताकि आउटपुट जो है वो यूज़र उसे देखें। ये जो कंपाइलर हमें आउटपुट दे रहा होता है, ठीक है जी, ये हमें क्या मिलती है विद हेल्प ऑफ आउटपुट ऑपरेशन ये हमें मिलती है, या जो हम ये प्रिंट करते हैं। ओके, ये भी विद हेल्प ऑफ क्या होती है जी, हमें आफ्टर द स्टोरेज और द प्रोसेसिंग ये हमें आउटपुट क्या होती है मिलती है। इधर हम इसे प्रिंट भी करा सकते हैं या ये स्टोर भी हो जाती है हार्ड डिस्क में ताकि हम इसे फ्यूचर में यूज कर सकें। ओके जी, यस, अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ कि चार किस्म के ऑपरेशन होते हैं। वन इज द इनपुट ऑपरेशन, सेकंड वन इज द प्रोसेसिंग, थर्ड वन, ये स्टेप आपने इसी तरह फॉलो करना है, इनपुट प्रोसेसिंग स्टोरेज एंड द लास्ट वन इज द आउटपुट ऑपरेशन। इनपुट में क्या होता है कि डाटा क्या होता है, इंटर होता है। ओके जी, हम डाटा को इंटर करते हैं थ्रू द कीबोर्ड या थ्रू द माउस। फिर वो जो डाटा होता है वो जो हमने डाटा इंटर किया होता है वो डाटा सेकंड नंबर पे क्या स्टेप है, प्रोसेस होता है। उसके बाद क्या होती है जी, प्रोसेसिंग होती है। वो प्रोसेसिंग होती है, वो डाटा क्या होता है कि उसको वो प्रोसेस हो रहा होता है, वो मेमोरी में जो स्टोर होता है, पहले मेमोरी से किधर जाता है, उस इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में जाता है, ठीक है जी। फिर कंट्रोल यूनिट उसे क्या करता है, डिकोड करता है उस इंस्ट्रक्शन को ताकि ऑपरेशन परफॉर्म हो। जब वो डिकोड कर लेता है उस इंस्ट्रक्शन को तो वो सिग्नल सेंड कर देता है डिफरेंट पार्ट्स ऑफ कंप्यूटर को ताकि वो उसे एग्जीक्यूट करें। ओके जी, थर्ड वन इज अ स्टोरेज ऑपरेशन। थर्ड पे क्या होता है जी, स्टोरेज, तो वो जो रिजल्ट आफ्टर प्रोसेसिंग आया होता है कि जी प्रोसेसिंग के बाद जो हमें रिजल्ट मिलता है वो क्या होता है, वो स्टोर हुआ होता है मेमोरी में ताकि वो फिर आउटपुट डिवाइसेस को सेंड हो सके ताकि ये परमानेंटली स्टोर हो सके। अगर फिर आउटपुट ऑपरेशन, वो जो स्टोर हुआ वो डाटा होता है मेमोरी में, ठीक है, वो ताकि आउटपुट पे शो हो ताकि वो यूज़र उसे देख सकें। फिर कंट्रोल यूनिट क्या करता है, और रिजल्ट को डिस्प्ले करता है मोनीटर के ऊपर, और वो अगर हमने प्रिंट कराना है तो हम प्रिंटर के थ्रू प्रिंट भी करा सकते हैं। सिमिलरली रिजल्ट वो जो है हार्ड डिस्क में भी सेव होता है ताकि हम फ्यूचर यूज के लिए उसे यूज कर सकें। सबसे पहले हमने मेमोरीज डिस्कस की, तीन किस्म की मेमोरी हैं, रैम, रोम एंड कैशिंग, ठीक है जी। रैम रैंडम एक्सेस मेमोरी, रोम रीड ऑनली मेमोरी, एंड थर्ड वन इज अ कैशिंग मेमोरी। ओके जी, एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू द टॉपिक प्लीज डिस्कस इन द चैट। If you have any difficulty regarding the topic, discuss in the chat.
कार्ड जैसे ग्राफिक कार्ड है, दीज आर द एक्सपेंशन कार्ड्स होते हैं। दीज आर द स्मॉल सर्किट बोर्ड होते हैं, ये क्या करते हैं कैपेबिलिटीज ऑफ कंप्यूटर को एनहांस करते हैं। साउंड कार्ड, ग्राफिक कार्ड, मॉडेम कार्ड, नेटवर्क कार्ड, दीज आर द एक्सपेंशन कार्ड। Yes, any question regarding the topic, discuss in the chat, please. If you have no question, we will end our meeting. Please, you have 2 minutes. If you have any question regarding the topic, discuss in the chat, please. Okay, Jim. We will leave our meeting. You have no question.